नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे सैंडविच। सैंडविच बनाने के लिए ये हमने प्याज लिया है चॉप करा हुआ, टमाटर लिया है चॉप करा हुआ, पत्ता गोभी चॉप करा हुआ, धनिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, अगर तीखा खाना पसंद करते हो तो, चाट मसाला, बटर, फन फूड, मेयोनीज, चिली, रेड चिली सॉस, अपना नॉर्मल सॉस, किसान टमाटो सॉस, पत्ते, उसके पत्ता गोभी के पत्ते और ब्रेड। और हमने देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से हमने बारीक बारीक चॉप कर लिए हैं। सबका इक्वल साइज़ होना चाहिए दोस्तों। अगर हमने इनको बड़ा बड़ा चॉप करा है तो सब इक्वल बड़े बड़े होने चाहिए, और हमने बारीक चॉप करा है तो बारीक होने चाहिए। ये हमारा सैंडविच बनाने की सामग्री है। ये देखिए दोस्तों, ये हमने इस तरीके से इसके जो किनारे हैं, ये जो इसके किनारे हैं, हमने इसको काट दिया है। ये देखिए, ये किनारे कटे हुए हैं। ये देखिए, किनारों को इस तरीके से काटा जाता है। आप चाहो तो नहीं भी काट सकते हो दोस्तों, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको काटना है कि नहीं। और हमने ये नॉर्मल साइज़ की छोटी ब्रेड ली है। छोटी इसलिए ली है दोस्तों कि एक तो बच्चे वेस्ट भी कर देते हैं, दूसरा जब हम बनाते हैं, इसको उठाते हैं तो इसको टूटने का डर रहता है। छोटी में ये डर नहीं रहता है, इसलिए हमने छोटा साइज़ चूज़ करा है। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से हमारे सारे किनारे निकल गए। ये देखिए दोस्तों, ये हमने किनारे काट के हमारी ब्रेड को तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर हम एक मेयोनीज़ की लेयर चढ़ाएंगे। मेयोनीज़ की लेयर अच्छे से चढ़ाएंगे दोस्तों, क्योंकि इसका जो स्वाद है ना, बहुत ही टेस्टी आता है। ये देखिए, कहीं पे भी गैप नहीं छोड़ना है हमें। ये मेयोनीज़ की हमने परत बना ली। अब इसके ऊपर हम हमारी जो सामग्री है वो डालेंगे दोस्तों। ये शिमला मिर्ची है, और मैंने ये तीखी हरी मिर्ची मैंने चॉप करी है। लेकिन अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो ही इसको डालना, अन्यथा इसको अवॉइड कर देना। ये मैं शिमला मिर्ची, जो कि कम तीखी होती है और बच्चों की फेवरेट होती है, ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से थोड़ी सी हम डालेंगे, इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसके ऊपर अपने प्याज लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये प्याज, ये अच्छे से हमने प्याज लगा दिए हैं। अब हम हमारी पत्ता गोभी इसके ऊपर लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए, ये पत्ता गोभी हमने इस पे लगा दी। अब हम थोड़ा सा इसके ऊपर सॉस लगाएंगे दोस्तों। अब हम इसके ऊपर हमारा टमाटो लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, सॉस हमने इसलिए लगाया है, आप सॉस इस टाइम में अवॉइड भी कर सकते हो, बट क्या है, हमने 2-3 लेयर बना दी ना, तो इसमें टेस्ट आएगा फिर। ये देखिए दोस्तों, ये टमाटो हमने लगा दिए हैं। अब हम इसके ऊपर अब हमारा हम चाट मसाला थोड़ा सा भुरकेंगे दोस्तों। चाट मसाले का जो फ्लेवर है ना, बहुत ही अच्छा आता है, और बच्चों को ये बहुत ही पसंद है। अब आप चाहो तो दोस्तों इसके ऊपर आप धनिए की 2-4 पत्ती डाल सकते हो, और आप इस जगह आप ककड़ी को भी बारीक बारीक चॉप करके आप डाल सकते हो, बट मैंने ककड़ी को अवॉइड करा है। ये हमारी एक स्लाइस रेडी है दोस्तों। अब हम हमारी दूसरी स्लाइस को कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, अब हम हमारी सॉस की एक लेयर बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये सॉस की हमने एक लेयर अच्छे से कंप्लीट करेंगे। सॉस बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप इस जगह रेड चिली सॉस भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं इसको अवॉइड कर रही हूँ। ये देखिए, हमने अच्छे से लेयर बना ली है। अब इसको इसके ऊपर उल्टा हम रख देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, अब हम इसके ऊपर फन फूड की एक लेयर लगाएंगे। ये सभी दोस्तों एगलेस है। ये देखिए, फन फूड डॉक्टर ओटकर फन फूड सैंडविच स्प्रेड एगलेस। ये अच्छे से हम इसकी लेयर बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी लेयर कंप्लीट है। अब ये हमने फन फूड की एक लेयर बना ली है। अब हम फिर से हमारी शिमला मिर्ची लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने शिमला मिर्ची कर ली है। अब हम टमाटो की लेयर करेंगे एक। टमाटो हमें कम ही यूज़ करना है दोस्तों, क्योंकि ये पानी छोड़ देता है। हमें शिमला मिर्ची, प्याज और पत्ता गोभी का ही उपयोग ज़्यादा करना है। ककड़ी भी हमारी पानी छोड़ती है दोस्तों। आप चाहो तो अन्य सब्जियां भी ले सकते हो, जैसे कैरेट। ये हमने इसके ऊपर धनिया भुरक दिया है थोड़ा सा, और इसके ऊपर हम चाट मसाला अपना डालेंगे दोस्तों। अब हम ये पत्ता गोभी का एक पत्ता लिया है हमने, ये हम इसके ऊपर लगाएंगे दोस्तों। अब हमारी ये स्लाइस बची है, इसके ऊपर हम वही सॉस की एक लेयर लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी लेयर हो गई है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा एक तैयार है। इसी तरह से मैं अपना दूसरा भी तैयार कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, ये हमने मेयोनीज की लेयर बना ली है, और हमने शिमला मिर्ची लगा दी है। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसके ऊपर पत्ता गोभी लगाएंगे। इसको हम दूसरी तरह से बना रहे हैं दोस्तों, लेयर हम इसकी दूसरी तरीके से बना रहे हैं। ये हमारा कंप्लीट है। अब हम सॉस की एक लेयर बना के ये देखिए, सॉस की हमने लेयर बना ली है, और दोस्तों इसको इसके ऊपर उल्टा रख दिया है। अब हम हमारी फन फूड की एक लेयर बनाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, अब हमने नीचे शिमला मिर्ची डाली थी, इसमें हमने टमाटो और प्याज की लेयर डाली है, और ये हमने धनिया को थोड़ा सा रख दिया है दोस्तों। अब हम चाट मसाला डालेंगे थोड़ा सा। आपको चाट मसाले का फ्लेवर अगर पसंद ना हो तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हो। अब हम इसके ऊपर पत्ता गोभी लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दूसरा भी कंप्लीट हो गया। हमने
पत्ता गोभी लगा के और सॉस की लेयर लगा के इसके ऊपर ब्रेड को रख दिया है। अब हम इसके ऊपर बटर लगाएंगे। आप चाहो तो बटर को काट के यहाँ पर भी रख सकते हो दोस्तों, बीच में चारों कोनों पर भी रख सकते हो। ये हमने बटर को लगा दिया है। ये हम दूसरे को भी कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हम स्टैंड पर हमारी ब्रेड को रखेंगे। ये हमारा सैंडविच, इसको स्टैंड पर हम रख देंगे। ये हमने स्टैंड पर रख दिया है दोस्तों। अब हम हमारा माइक्रोवेव का बटन ऑन करेंगे दोस्तों। ग्रिल करके ये हमने इसमें रख दिया है दोस्तों। इसको बंद कर देंगे। ग्रिल हमने कर दिया है। अब हम इसका टाइम सेट करेंगे दोस्तों। टाइमर सेट करने के लिए 2 मिनट का हमने लगाया दोस्तों और स्टार्ट हम कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा 2 मिनट का हो चुका है। अब हम इसको खोल के देखेंगे दोस्तों। ये हमारा बन चुका है दोस्तों। अब इसको हम इसको बाहर निकालेंगे कपड़े की सहायता से। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से मैंने इसको सॉस से ऐसे डिज़ाइन बना दिया है जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। ये आप भी बना सकते हो दोस्तों। ये देखिए, देखिए दोस्तों, आप चाहो तो दोस्तों इस पे अब धनिया डाल सकते हो। मैं अवॉइड करूँगी। और आप इसके ऊपर चाट पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हो, बट मैं नहीं डालूँगी। और दोस्तों, बाज़ार में ये क्यूब्स भी उपलब्ध है। चीज़ की जगह आप इसका उपयोग भी कर सकते हो। और दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक्स अ लॉट।